हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल परफेक्ट कंप्यूटर सॉल्यूशन। दोस्तों, ये हमारे एचपी लेजर जेट 1018 1018 प्रिंटर है। तो हम इसको जैसे ऑन करते हैं तो इस तरीके की आवाज़ करता है, घड़ घड़ की आवाज़ करता है। तो ये टोनर कार्ट्रिज की वजह से भी आती है। तो हम कार्ट्रिज रिमूव करके चेक करेंगे। तो देखो दोस्तों, ये अभी भी ये घड़ घड़ वाली प्रॉब्लम आ रही है। तो ये जो प्रॉब्लम आ रही है प्रिंटर साइड से आ रही है, और ये घर घर जब करता है तो पेपर पिकअप भी नहीं करता है। तो इस प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए हम प्रिंटर को स्टेप बाय स्टेप ओपन करेंगे। तो सबसे पहले हम इसके जो साइड वाले कवर है, दोनों कवर को ओपन कर लेंगे। इसके बाद हम जो कार्ट्रिज वाला लॉक है इसको भी रिमूव कर लेंगे। और इसके बाद जो इसका टॉप कवर है, इसके दोनों स्क्रू को हम रिमूव कर लेंगे। और ये टॉप कवर को भी हटा लेंगे। और इसके बाद हम जो इसके पीछे बैक ट्रे लगी हुई है, इस ट्रे को भी रिमूव कर लेंगे और प्रिंटर में पावर देकर ऑन करेंगे। तो देखो दोस्तों, घड़ की आवाज़ आ रही है। तो एक गियर की वजह से भी आती है। तो हम गियर पे थोड़ा प्रेशर डालेंगे और चेक करेंगे। तो ये साउंड हमारे अभी भी आ रहा है। तो यह गियर की प्रॉब्लम नहीं है। तो हम कार्ड से केबल को रिमूव कर लेंगे और इसका जो फ्रंट पैनल कवर है, फ्रंट कवर, इसको भी रिमूव कर लेंगे। और ये जो प्रॉब्लम आती है ये मोटर की वजह से आती है। तो हम इसको ओपन करके चेक करेंगे। तो हम इसके ये ऊपर वाला एक कवर है लेजर स्कैनर के, इस कवर को हम रिमूव कर लेंगे। इस कवर को हम ये लॉक में से निकाल लेंगे, लॉक में से दबाकर दोनों साइड से। तो हम ये बाहर आ जाएगा। इसके बाद जो इसकी मोटर है गियर को घुमाने वाली, ये मोटर इस सभी गियर को घुमाती है, रोलिंग करती है। तो हम इस मोटर को ओपन करेंगे। इस पर लगे दोनों स्क्रू को हम ओपन कर लेंगे। और ये इसके केबल कनेक्शन को भी हम रिमूव कर लेंगे। तो ये देखो दोस्तों, ये जो मोटर का पुल्ली गियर है ये फ्री हो चुका है। इसके जो गियर है ख़त्म हो चुके हैं। तो ये इसकी वजह से हमारे प्रॉब्लम आ रही थी। तो हम पुल्ली गियर को चेंज करेंगे। तो इसको हम हथौड़ी से पीट कर थोड़ा सा ब्रेक कर देंगे। इस तरीके से हम इसको दबाकर क्रैक कर देंगे, ब्रेक कर देंगे। तो ये जो हमारा पुल्ली गियर है इस तरीके से बाहर आ जाएगा। इस तरीके से हम इसको पीट कर इस तरीके से ये बाहर निकाल लेंगे। और इस पर हम ये हमारा न्यू पुल्ली गियर है इसको मोटर पर फिक्स करेंगे। तो इसको इस तरीके से रखकर हम हथौड़ी से एकदम सीध में धीरे धीरे इसको अंदर की तरफ पुश कर देंगे। तो ये मोटर गियर हमारा फिक्स हो जाएगा। तो ये मोटर कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसको प्रिंटर में फिक्स करेंगे। तो हम मोटर के दोनों स्क्रू लगाकर मोटर को फिक्स कर देंगे।
ये इसको स्क्रू को अच्छे से फिक्स कर देंगे ताकि मोटर हिले नहीं, और इसके बाद जो इसके कार्ड पर केबल कनेक्शन को अटैच कर देंगे, और इसके बाद जो ये केबल है इसको लॉजिक कार्ड में अटैच कर देंगे। इसके बाद हम इसका जो एक कवर है इस कवर को फिक्स कर देंगे लॉक में मिलाकर, और इसको स्क्रू लगा देंगे। इसके बाद हम इसका जो टॉप कवर है इस कवर को फिक्स करेंगे, और ये लॉक को इसमें फिक्स कर देंगे, और इसके दोनों स्क्रू को हम फिक्स कर देंगे। इसके बाद जो एक कार्ट्रिज वाला लॉक है इस लॉक को यहाँ लॉक में मिलाकर लॉक कर देंगे। तो ये हमारा टॉप कवर फिक्स हो चुका है। इसके बाद हम इसका जो फ्रंट कवर है इसको फिक्स कर देंगे। इसको इस तरीके से दबाकर लॉक में फिक्स कर देंगे। इसके बाद ये बैक ट्रे को भी फिक्स कर देंगे। इसके बाद इसके जो दोनों साइड के कवर है इनको भी हम फिक्स कर देंगे। इसके बाद हम प्रिंटर में पावर देकर ऑन करेंगे। प्रिंटर केबल भी अटैच कर देंगे और टेस्ट पेज प्रिंट देकर चेक करेंगे। ये हम पेपर लगा देंगे तो हम प्रिंट आउट देंगे। देखो दोस्तों जो प्रिंट आउट आ रही है एकदम पेपर भी उठा लिया है और एकदम स्मूथ साउंड आ रहा है। तो हमारी ये मोटर गियर वाली प्रॉब्लम सोल्व हो चुकी है। ऐसी नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।